आपकी स्क्रीन पर है एक वॉशिंग मशीन जो कि मेरे पास आई है, और ये कस्टमर का कहना है कि इसमें बहुत ज़्यादा, जब इसमें कपड़े सुखाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इसमें आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ क्यों आती है और इसको कैसे ठीक किया जाता है, ये इस वीडियो में हम जानेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमें इसे पीछे से बैक पैनल इसका जो होता है, यानी बैक कवर जो होता है, उसको उतारेंगे। उसको उतारने के बाद यहाँ देखेंगे कि इसके अंदर जो ये मोटर लगी हुई है, देखिए यहाँ पर ये स्पिन मोटर है, और ये यहाँ पर देखने में बिल्कुल सब कुछ ठीक ठाक है। किसी तरह की यहाँ पर कोई चीज़ इसके साथ टच होती हुई दिखाई दे रही है। तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर से ही आवाज़ आ रही है, और वो आवाज़ क्यों आ रही है ये इस वीडियो में आज हम जानेंगे। तो सबसे पहले इसका प्लग लगाते हैं, और प्लग लगाने के बाद इसका जो टाइमर है वो ऑन करते हैं, और टाइमर ऑन होते ही देखिए ये मशीन चल जाती है, और इसमें बहुत ही भयंकर तरह की आवाज़, यानी बहुत ही डेंजर आवाज़ इसमें से निकल कर आ रही है। बहुत से लोग क्या करते हैं कि इसमें रुई लेते हैं, और रुई लेकर इसमें थोड़ा सा आयर, इसकी जो सील होती है उस पर लगा देते हैं, लेकिन ये उस सील की आवाज़ नहीं है, ये इसकी मोटर के अंदर से ही जब इसका बुश ख़राब हो जाता है तब ये प्रॉब्लम आती है। या जब इसकी जो नमदा होती है या कॉटन होती है, जब वो ख़राब हो जाती है तब ये इस तरह की आवाज़ें, बहुत बहुत भयानक किस्म की आवाज़ें इसमें निकल कर आती है। तो देखिए, हमें यहाँ से क्या करना होता है, यहाँ से इसके 3 स्क्रूज इसमें लगे हुए होते हैं। ये इसका शॉकर है, और शॉकर के अंदर इसमें स्क्रूज लगे हुए होते हैं। देखिए, यहाँ से हमें इनको निकालना होता है, और साथ ही साथ इसके जो शॉकर के लॉक हैं उनको भी हटाकर हमें इसकी जो मोटर होती है वो बाहर निकाल लेनी होती है। तो देखिए, यहाँ से मैंने सभी इसके लॉक निकाल लिए हैं, और इसके स्क्रूज भी खोल लिया, और इस मोटर को यहाँ से देखिए बाहर निकाल लिए, जो कि यहाँ पर ये इसके अंदर लगी हुई थी। तो अब देखिए, निकालने के बाद अब हम यहाँ से इसको ओपन करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले देख लेते हैं, ये इसका स्प्रिंग है, ये ब्रेक वाला, यानी कि जब हम इसका जो ढक्कन ऊपर की ओर उठा देते हैं तो यहाँ ये स्प्रिंग, इसका जो कपलर है इससे टच हो जाता है, और ये मशीन को रोक देता है, यानी मोटर को रोक देता है। तो देखिए, इस तरह से ये जब हम ढक्कन इसका नीचे की ओर करते हैं तो ये खुल जाता है और मोटर चलने लग जाती है, और जब हम इसका ढक्कन ऊपर की ओर उठा देते हैं तो ये इसका जो ब्रेक है वो लग जाता है और मोटर रुक जाती है। तो देखिए, यहाँ ये जो गोल गोल दिखाई दे रहा है, इसके अंदर भी एक बुश होता है, और बुश के साइड में रखी हुई होती है नमदा, जिसमें ऑयल फिल किया जाता है। तो आइए अब इसको ओपन करते हैं। तो देखिए, ओपन करने के बाद हमें यहाँ से जो इसके 3 स्क्रूज लगे हुए होते हैं उनको यहाँ से खोलना होता है। तो देखिए, एक एक करके इसके तीनों स्क्रूज खोलेंगे, जो कि बहुत छोटे छोटे होते हैं, और उसके बाद जो इसकी प्लेट होती है ये सब ओपन हो जाती है। तो देखिए, एक स्क्रूज इसमें जो इसका ब्रेक शू होता है यहाँ पर होता है लगा हुआ, देखिए, जो कि इसको स्प्रिंग को निकालने के बाद यहाँ से हटाया जाता है। तो देखिए, अब ये बिल्कुल लूज़ हो चुकी है। अब यहाँ हटाने के लिए हमें क्या करना होता है, यहाँ सबसे पहले इसका जो ये कपलिंग होता है, यानी कपलर होता है, तो इसमें एक बोल्ट लगा हुआ होता है जो कि 8 नंबर की गोटी से खोला जाता है। तो देखिए, ये मेरे पास गोटी है, और इस गोटी की मदद से मैं जो इसका ये बोल्ट है या नट है, इसको मैं यहाँ से ओपन कर लूँगा। तो ये बिल्कुल फिर उसके बाद आसानी से ऊपर की ओर उठाई जा सकती है। अगर बिना नट खोले आप इसमें ज़ोर लगाएंगे तो ये, क्योंकि एल्यूमिनियम की होती है और ये बहुत जल्दी टूट जाती है, तो इसलिए इसका बोल्ट खोल देना सबसे पहले बेहतर है। तो देखिए, इस तरह से इसको ऊपर की ओर स्क्रू ड्राइवर से आप ऊपर उठा सकते हैं, तो ये बाहर की ओर आ जाती है। और उसके बाद देखिए, ये जितनी भी इसकी प्लेट्स हैं ये आसानी के साथ निकल जाती है। अब इसके बाद देखिए, यहाँ पर प्लेट हटाने के बाद ये एक इसमें पीवीसी का पेपर भी लगाया गया है, जिससे कि यहाँ अगर मान लीजिए सील कट जाए तो ये पानी जाने से रोक देता है। तो अक्सर ये लगा लेना ज़रूरी होता है कि अगर यहाँ से सील कट जाए तो ये पानी जब आता है तो इसके ऊपर से ही फिसल जाएगा, जबकि मोटर के अंदर नहीं जाएगा। तो अब देखिए, ये सब कुछ करने के बाद हम यहाँ से इसके जो बोल्ट लगे हुए होते हैं, देखिए यहाँ पर, क्योंकि ये इससे पहले भी ठीक हो चुकी है इसलिए यहाँ पर ये बोल्ट दिए गए हैं। अगर ये पहली बार यहाँ पर ठीक होने आती तो यहाँ इसमें रिपीट लगे हुए होते। तो देखिए, जब नई मोटर आती है तो कंपनी की तरफ से वहाँ रिपीट लगे हुए होते हैं, और जब हम उन रिपीट को निकाल देते हैं तो उसकी जगह पर नए बोल्ट लगाए जाते हैं। तो अब देखिए, यहाँ से ऊपर वाला कवर भी मैंने इसमें लगा लिया है। तो यहाँ देखिए, ये जो इसमें नमदा लगी हुई है ये बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, यानी बिल्कुल इसकी मिट्टी बन चुकी है। अब जब हम इसमें कितना भी इसके अंदर ऑयल डाल लेंगे तो वो ये इसको पिएगी नहीं, बल्कि सभी ऑयल को बाहर निकाल देगी।
क्योंकि ये अब कॉटन नहीं बची है, सिर्फ मिट्टी ही मिट्टी इसमें बची है। वो मैं भी आपको दिखाऊंगा कि इसमें कैसी मिट्टी बची हुई है। तो यहाँ सबसे पहले हम निकाल लेते हैं इसका रूटर। तो देखिए रूटर निकालने के बाद ये यहाँ से जो नीचे वाला इसका शाफ्ट है वो यहाँ पर देखिए इसके अंदर ऑयल है, यानी इसका मतलब यह है कि नीचे वाला जो बुश है वो बिल्कुल ठीक है, यानी उसकी जो कॉटन है वो देखिए इसमें ऑयल भरा हुआ है, यानी अभी तक इसका ऑयल सूखा नहीं है। तो क्योंकि ये ठीक है इसलिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब देखिए कमी कहाँ पर थी, यहाँ पर कमी थी। देखिए ये बिल्कुल इसकी शाफ्ट सूखी हुई है और ये जो ये वाला बुश है ये बिल्कुल सूखा हुआ है। तो क्योंकि यहाँ पर जो ये नमदा होती है वो नमदा ये बिल्कुल सूख चुकी है और अब इसमें कितना भी तेल डाल देंगे तो वो ये पकड़ नहीं पाएगी और जितना भी तेल हम इसमें डालेंगे वो ये बाहर की ओर फेंक देगी। तो इसलिए हमें क्या करना है, देखिए ये नीचे वाले में बॉडी में हमें कुछ नहीं करना है, यानी इसका बुश बिल्कुल ठीक है और उसमें ऑयल भी है। हमें जो काम करना है वो ऊपर वाले बुश में ही करना है। तो देखिए इसके लिए हमें क्या करना है, एक हमें नुकीली इस तरह की कोई आपके पास स्क्रू ड्राइवर टूटा हुआ पड़ा होगा पतला सा, उसको हमें लेना है और उसको इस तरह से यहाँ रखने के बाद देखिए जो इसके लॉक होते हैं उसमें यहाँ रखने के बाद प्लायर से आप इसको थोड़ा सा अंदर की ओर पहुँचा दीजिए जिससे कि ये थोड़ा सा लूज़ हो जाता है। और उसके बाद एक स्क्रू ड्राइवर लीजिए और स्क्रू ड्राइवर से आप इसको इस तरह से देखिए मोड़ दीजिए। तो जितने भी इसके लॉक हैं सबको इसी तरह से आपको कर देना है। ध्यान रहे इसमें ज़्यादा पीछे की ओर नहीं हटाना है क्योंकि ये बहुत जल्दी टूट भी जाता है। तो इसलिए हमें सिर्फ इसको इतना ही मोड़ना है जिससे कि ये जो इसकी ये पत्तियां होती हैं यानी लॉक होते हैं ये बहुत ही आसानी के साथ में निकल जाए। अगर हम ज़्यादा इसको पीछे की ओर धकेल देंगे यानी हटा देंगे स्क्रू ड्राइवर से तो ये जब हम इसको बैठाएंगे तो ये अक्सर टूट जाता है। तो इसलिए इसको बहुत ही सावधानी की और आसानी के साथ में इसको निकालना है। तो देखिए ये सभी कुछ मैंने इसमें निकाल दिया है। अब यहाँ पर आप चाहे तो इसका जो बुश है वो भी बदल सकते हैं। तो देखिए ये है वो कॉटन जिसको मैं बता रहा था, ये बिल्कुल सूख कर ऐसी हो चुकी है जैसी कि मिट्टी। और देखिए इसके अंदर भी ये कॉटन ही भरी हुई है। तो ये भी जब मैं इसको निकालूंगा तो बिल्कुल इसमें कुछ भी नहीं है, ये मिट्टी जैसी बन चुकी है। यानी अब हम इसमें कितना भी ऑयल भर देंगे तो ये अपने अंदर ऑयल को नहीं समाएगी या फिल करेगी बल्कि बाहर ही सबको निकाल देगी। तो अब देखिए स्क्रू ड्राइवर थे इसमें अंदर की ओर ये मुड़ भी गया है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर चाहे तो आप इसे सीधा भी कर सकते हैं नोक प्लायर से और चाहे तो उसको ऐसा भी रख सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो अब चलिए यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा इसको सीधा कर लेता हूँ, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती है। चाहे तो आप बिना सीधा किए भी आप इसको लगा सकते हैं क्योंकि इसमें हमें सिर्फ कॉटन रखनी होती है, सिर्फ कॉटन रखने के लिए और बुश को दाब देने के लिए ही ये लॉक होते हैं। तो अब देखिए ये होती है वो कॉटन जो कि वहाँ पर मिट्टी बन चुकी थी। तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ इसके अंदर जो इसकी ये प्लेट है इसमें इसको रखेंगे और इसको स्क्रू ड्राइवर से इसको अंदर की ओर सेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। तो इसको अंदर करने के बाद इसको ऑयल से भी भरेंगे। तो यहाँ इसमें देखिए दो कॉटन हमें लगानी है। एक तो इसमें हमने इस प्लेट में लगानी है। देखिए ये यहाँ से जब हमने लगाई है तो ये बाहर की ओर निकल आई है। अब देखिए ये है वो बुश। अगर ये बुश कट जाए तो आप इसको नया भी बदल सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये बुश बिल्कुल सही है और सिर्फ ये सूखने की वजह से ही ये सूखा चल रहा था जिसकी वजह से यहाँ पर आवाज़ें आ रही थी। अब क्योंकि ये बुश बिल्कुल ठीक है तो हम इस बुश को भी नहीं बदलेंगे, सिर्फ यहाँ पर इसकी जो ये कॉटन है इसको ही बदलेंगे। तो देखिए ये क्योंकि कूलर वाली कॉटन है मेरे पास और ये इसमें कुछ साइज़ में थोड़ी बड़ी है तो इसलिए मैं इसको थोड़ा कटिंग कर लेता हूँ। अब भी थोड़ी सी और ये साइज़ में बड़ी है तो मैं इसकी थोड़ी सी और कटिंग कर लेता हूँ जिससे कि ये इसका परफेक्ट साइज़ बन जाएगा। तो देखिए अब ये बिल्कुल इसके परफेक्ट साइज़ की बन चुकी है और ये बिल्कुल इसी के साइज़ की हो चुकी है। तो यहाँ पर अगर आपके पास बड़ी नमदा है तो आप बड़ी नमदा को भी इसमें इसी तरह से काटने के बाद इसको फिट कर सकते हैं, यानी इसका जो प्रॉपर साइज़ है उसी साइज़ को आप इसमें कटिंग करने के बाद बना सकते हैं। अब देखिए इसके बाद हम यहाँ पर इसके अंदर ऑयल भरेंगे। तो देखिए ये जब हम इसमें ऑयल भरेंगे तो ये अपने अंदर इसको फिल कर लेती है, यानी अपने अंदर इसको भर लेती है और ये
रुक जाती है। इसके अंदर जो ऑयल हम भरते हैं वो इसके अंदर इकट्ठा हो जाता है। अब क्योंकि वहाँ पर ये इस तरह की नहीं थी कि इसमें अगर हम ऑयल डालते तो वो इसके अंदर भर जाता, जबकि जैसे ही हम उसमें ऑयल डालते पहली वाली नमदा में तो वो सारे का सारा बाहर निकल कर आ जाता, क्योंकि वो बिल्कुल मिट्टी बन चुकी थी। अब देखिए यहाँ पर हमने इसकी लॉक पत्ती रख ली, और लॉक पत्ती रखने के बाद उसके ऊपर ये ऊपर वाली जो प्लेट है हम इसको भी लगाएंगे, जिससे कि इसकी लॉक पत्ती है उसको ये दबाने का काम करती है। अब देखिए लॉक को हम कैसे बैठाएंगे, ये नॉक प्लायर लेंगे और नॉक प्लायर से देखिए हम जो हमने पत्तियाँ सीधी की थी वो हम इनको इस तरह से इसी प्लेट के ऊपर मोड़ देंगे। देखिए इस तरह से। तो अब यहाँ से देखिए अगर ये पत्ती थोड़ी पीछे की ओर हो रही है तो यहाँ पर आप इसमें थोड़ा हैमर का भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि जो ये पत्ती बाहर की ओर आ गई है वो अंदर की ओर चली जाती है, क्योंकि ये मुलायम होती है और बहुत ही आसानी के साथ में अंदर की ओर हैमर से भी हो जाती है। तो इस तरह से देखिए इसके जो ये लॉक है ये कुछ हैमर से करते हैं और कुछ नॉक प्लायर से हम, तो इनको बहुत ही आसानी के साथ में यहाँ अच्छे से बैठा दिया जाता है। और जो ये पत्ती होती है ये बिल्कुल टाइट हो जाती है और इसमें बुश को भी ये अच्छे से टाइट कर देती है। तो देखिए यहाँ से भी मैं दिखा देता हूँ आपको कहाँ हैमर से चोट मारनी है। तो ये अंदर की ओर करने के बाद आप इसको फिर नोक प्लायर से ऐसे दबा दीजिए, तो ये बिल्कुल पत्ती इसके अंदर फिक्स हो जाती है और उसके बाद ये फिर ऊपर की ओर नहीं आएगी और ना ही ये लूजिंग होगी। तो इस तरह से अगर आप चाहें तो इसके जो बुश होते हैं उनको भी आप बदल सकते हैं, और साथ ही साथ इसकी नमदा जो जिसमें ऑयल फिल किया जाता है उसको भी आप बदल सकते हैं। तो अब देखिए ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है, और अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाला जो हमने इसमें नमदा को बैठाया था उसमें भी हम यहाँ ऑयल फिल कर लेंगे, जिससे कि ये बहुत दिनों तक अब इसमें ऑयल रहेगा और ये जल्दी से सूखने वाली नहीं है। तो इस तरह से देखिए हम इसमें बुश भी बदल सकते हैं और इसकी कॉटन भी बदल सकते हैं। अब ये जो इसमें आवाज़ें आ रही थी वो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी। तो देखिए इसने ऑयल को पी लिया है, अपने अंदर समा लिया है, यानी फिल कर लिया है। अब हम इसकी जो मोटर है उसको फिट करेंगे। तो देखिए ये नीचे वाला इसका जो ब्रैकेट है वो है, यानी इसका जो बॉडी है वो है। अब यहाँ पर भी हम इसमें ऑयल डाल लेते हैं, जिससे कि ये इसका जो ये नमदा है ये अपने अंदर ऑयल को फिल कर लेगा। अब देखिए जो इसकी जो ये शाफ्ट है इस पर भी हमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है, जिससे कि यहाँ पर इसकी जो नमी है वो अच्छे से बनी रहेगी। तो चलिए शाफ्ट के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाने के बाद हमें इसे अंदर बॉडी में रख लेना है, और उसके बाद जो इसकी ऊपर वाली शाफ्ट है देखिए यहाँ से यहाँ पर भी हमें थोड़ा ऑयल लगा लेना है, जिससे कि यहाँ पर भी नमी इसमें बनी रहेगी। और जब मोटर चलेगी तो ऑटोमेटिक जो हमने नमदा में ऑयल भरा है वो इसमें आता रहेगा और इसमें नमी बनी रहेगी। अब चलिए हम इसका जो ऊपर वाला कवर है उसको भी उठा लेते हैं और उसको यहाँ पर रखने के बाद अच्छे से सेट कर लेंगे। देखिए इसके जो बोल्ट होते हैं वो बिल्कुल थोड़ी सी हैमर का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जिससे कि ये अंदर की ओर बैठ जाते हैं। तो अब देखिए सभी अंदर की ओर बैठ गए हैं। अब ये बिल्कुल फ्री हो चुकी है। अब हमें यहाँ क्या करना है, इसके जो 4 बोल्ट हैं उन चारों बोल्टों को अच्छे से टाइट करके इसे कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए ये काम मैं निपटा लेता हूँ। तो देखिए सभी बोल्ट इसके मैंने कंप्लीट कर लिए हैं और ये बिल्कुल फ्री घूम रही है। तो अब इसमें जो हमने जो कुछ इसके अंदर से निकाला था और इसके प्लेट वगैरह उसको सब हम बैठा लेंगे, और बैठाने के बाद इसको अच्छे से मशीन के अंदर सेट कर लेंगे। तो ये इतना टाइम अगर मैं दिखाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो जाएगी, इसके लिए मैं यहीं पर इसमें कैपेसिटर लगाकर और इसको चलाकर दिखा देता हूँ, जिससे कि ये पता चल जाएगा कि अब ये आवाज़ बिल्कुल भी नहीं करेगी। तो देखिए यहाँ पर हमने अपनी सप्लाई वायर उठा लिया, और एक सप्लाई का वायर मैं लगाऊंगा इस पर, जो इसका ब्लू कलर का वायर है जो कि इसका मेन है यानी कॉमन है, और एक सप्लाई का वायर लगाऊंगा मैं इसमें जो इसका ग्रे कलर का वायर है, जो कि यहाँ पर मोटर एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी। यानी ये मोटर उल्टी घूमती है, इसको सीधा नहीं घुमाया जाता, क्योंकि अगर हम सीधा घुमाएंगे तो वहाँ इसका ब्रेक काम नहीं करेगा। जबकि मोटर उल्टी घूमेगी और हम इसका ढक्कन ऊपर की ओर उठाएंगे तो वहाँ पर ब्रेक तुरंत काम करेगा और मोटर को बंद कर देगा।
तो अब देखिए ये बहुत ही अच्छी तरीके से, यानी दोनों तरफ इसमें सप्लाई आ रही है, सीधी भी चल रही है और उल्टी भी चल रही है। तो इस तरह से अब यहाँ बिना किसी आवाज़ के ये मोटर बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम करने लग गई है। तो इस तरह से हम वॉशिंग मशीन की जो भयानक आवाज़ होती है उसको ख़त्म कर सकते हैं, यानी बंद कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसका जो बुश होता है उसको भी हम, अगर बुश ख़राब हो जाता है तो वो भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने वॉशिंग मशीन की आवाज़ को किस तरह से बंद किया जाता है ये जान लिया है। तो वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि मैं जैसे ही अपनी नई वीडियो अपलोड करूँ तुरंत आपको इसका मैसेज मिल जाए। और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।